एवरीवन। ये वीडियो एक ब्लॉग नहीं है पर एक अनबॉक्सिंग वीडियो है, क्योंकि जो कल मैंने दिवाली मेले की वीडियो डाली थी वो उसके जो गिफ्ट हमारा आया था तो वो आ गया है, वो मैं आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले मैं टेबल सेटअप कर लेती हूँ। ये हमारा गिफ्ट हैडी बहुत भारी है, इसको रख देते हैं नीचे। ये है गिफ्ट एंड यहाँ पे लिखा है हैप्पी दिवाली और यहाँ पे 8th प्राइस लिखा है। ये है 8th प्राइस एंड यहाँ लिखा है हैप्पी दिवाली। तो मेरे स्कूल से दिवाली मेरा ब्लॉग आया और मैं आपको बताती हूँ इसमें हुआ क्या है। हमारे स्कूल में निकलते हैं ड्रॉ पर और मेरी मम्मा का निकला था ड्रॉ एंड मम्मा का निकला था 8th प्राइस, पर तब हम वहाँ अवेलेबल नहीं थे तो मेरी मासी ने लिया था, पर आज हमारे घर में वो आ चुका है एंड अभी हम इसको अनबॉक्स करते हैं। अब हम इसको करते हैं अनबॉक्स। मेरे पास एक छोटी सीजर है, मैं इससे ही करने वाली हूँ। खोल दिया मैंने, ये खोल दिया है। ऊपर इन्होंने नहीं लगाया था ओपन, इसको करते हैं ओपन। खुल गया है। अब यहाँ पे टेपिंग है, इसको भी करते हैं रिमूव, बस होने वाला है एंड ये हो चुका है। ओपन, एक साइड यहाँ पे कुछ लिखा है डू नॉट स्टेप, इसके पीछे चलना नहीं। तो यहाँ पे मैं आपको दूसरे एंगल से दिखाती हूँ। आपको दिख रहा होगा ये है, निकल गया है। उसके बाद मुझे ओपन है, मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। मुझे समझ ही नहीं आ रहा इसको निकाले कैसे, ये बहुत हैवी है। अभी तो मैंने ओवन बाहर रख लिया, पर इसमें एक और चीज़ है। इसमें कुछ ये होगा, आई डोंट नो क्या है। जब मैनुअल पढ़ेंगे तब आपको दिखाऊंगी। सॉरी। इसके बाद ये है, इट इज लाइक अ ट्रे। मैं आपको अलग से दिखाती हूँ। डब्बा में मैंने साइड कर दिया है एंड मैं आपको दिखाती हूँ टूल्स। इसमें एक ये मिला है एंड यहाँ पे पता नहीं कुछ ऐसा की टाइप है एंड ये है पूरा जो मिला है। उसके बाद ये है एक ट्रे और फिर बिकॉज आपने बहुत अच्छी क्वालिटी है। ये स्टील है, हाँ एल्यूमिनियम स्टील। इसके बाद अगर हम मेन चीज़ जो कि है ओवन कहाँ से निकलेगा ये, हाँ इतनी जल्दी अनबॉक्सिंग आपने देखी उल्टा कर दिया। इसमें निकला है एक मैनुअल एंड ओवन। इसकी फुल लुक आपको दिखाती हूँ। ये है इसकी फुल लुक एंड एज यू कैन सी इसके अंदर यहाँ पे आपको लाइट में दिख नहीं रहा होगा, लाइट है फुल। अभी यहाँ पे टेप्स लगी है एंड यहाँ पे एक बटन है एंड ये 2 बटन्स हैं एंड ये एक स्क्रीन है। आई थिंक सो ये दूसरा वाला है और दूसरा टकता है। और इसके साथ एक ये ट्रे मिली है अंदर डालने के लिए, और एक ये है एंड एक और टूल मिला था जो मेरे से नीचे गिर गया था ये। ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको पसंद आई होगी एंड इसमें मैंने अपना ओवन ही बताया था और जल्दी इसकी भी न्यू वीडियो आएगी, इसमें कुछ बनाएंगे हम। मीट यू इन नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।